गुड मॉर्निंग मैम. So with that, good morning everyone. As we have discussed that during the nomenclature of hello alkanes and hello arenes, common name is given in terms of alkyl halides if they are simply consisting of alkyl group and one halogen, and IUPAC name is given as hello alkanes. So we have done few simple examples. Next, haloalkane having four carbon atoms. For four carbon atoms, if they are arranged in a straight chain, then the common name is given as normal alkyl bromide alkyl group plus halide. के लिए whatever the halide is present, you can mention its name in the form of halide. So the common name is normal butyl bromide. IUPAC name will be 1, 2, 3, 4. Numbering will start from this carbon atom, and the name will be 1-bromobutane. Okay. So next, second example, having a chain of four carbon atoms, but the difference between these two is that here the bromine is attached to first carbon, but here it is attached to second carbon. Can anyone tell its common name? According to common system, what will be the name? Ma'am, please allow them. Isobutyl bromide. Yes. Anyone who can tell the common name of this compound? Isobutyl bromide. Yes, Aditya. I couldn't hear you, beta. Tell again. Isopropyl bromide. No, it's not isopropyl group. Propyl group in here, beta. It has four carbon atoms. Secondary yes. Butyl bromide. It is secondary butyl. This S will be a small letter. Secondary butyl bromide. Why secondary? You need to understand this thing. If halogen or other functional groups, they are attached to such carbon atom which is further connected with or bonded with two carbon atoms. इसके दोनों तरफ एक एक carbon है, तो it's a 2-degree carbon. ठीक है, आपको सबसे पहला काम carbon check करना है जिसपे functional group attached है. This is a 1-degree carbon, but this carbon is a 2-degree carbon. ठीक है, if 2-degree carbon is there to which the halogen atom is attached, तो common name में उसका जो name जाएगा वो secondary ही जाएगा. तो it is secondary butyl bromide, and IUPAC name is आपको लोएस्ट नंबर देना है. नेक्स्ट थर्ड कंपाउंड, अभी मैंने ये रख दिया इसका क्वेश्चन. थर्ड कंपाउंड इफ यू कैन सी, फोर कार्बन एटम्स आर देयर, बट इट्स नॉट अ स्ट्रेट चेन. The branch chain. Can anyone tell the name now? Common system, because these common names are important for these branched alkyl groups. Hurry up. First of all, you need to check the carbon to which the halogen atom is attached. किस तरह का carbon है? 1-degree है, 2-degree है, 3-degree. 1-degree. Yes, 1-degree. तो 1-degree carbon के लिए आप secondary या tertiary name नहीं दे सकते. Always remember this. Secondary, tertiary term तब use करना है हमने. If the carbon to which the functional group attached is 2-degree, then secondary. If it is 3-degree, then tertiary group will be the name should be given in this way. But if this carbon is 1-degree, और अगर further chain की branching है, और branching इस तरह से कि सिर्फ एक ही branch
के एडजेसेंट कार्बन पे प्रेजेंट है देन दिस ग्रुप इज कंसीडर्ड एज आइसोब्यूटाइल देन कॉमन नेम विल बी आइसोब्यूटाइल ब्रोमाइड एंड व्हाट विल बी द आईयूपीएसी नेम हु विल टेल द आईयूपीएसी नेम That too you have practiced in class 11th also. One bromo, two methyl, propane. Yes, one bromo. Two methyl propane. Methyl propane. Yes, because then we are numbering from this direction bar two, three. ठीक है तो सेकंड पे मिथाइल ग्रुप है फर्स्ट पे ब्रोमो ग्रुप है दोनों के ही प्रीफिक्स यूज होते हैं बट अगर सपोज प्रीफिक्सेस में कोई आपको कंफ्यूजन है किसका नेम पहले आना है तो अल्फाबेटिकली आपको डिसाइड करना है तो ब्रोमो कम्स अर्लियर तो वन ब्रोमो टू मिथाइल ग्रुपे नेम वन ब्रोमो टू मिथाइल ग्रुपे So next compound it is also a compound having four carbon atoms but arranged in this way what will be the common name for this compound Mam, tertiary butyl bromide. Yes. Tertiary butyl, very good. Because this carbon, which is attached to the functional group directly, is further bonded with three different carbon atoms. मतलब उसी carbon के साथ three different carbons attached है. So this is a 3-degree carbon, and 3-degree carbon के साथ direct functional group attached है. So name will be given as tertiary butyl group. Tertiary butyl bromide is the name. And because ये common names बेटा otherwise exam में ऐसे नहीं पूछे जाते but they are important because they can be asked to draw structures of such compounds में क्या करते हैं structure draw करने में आपको कहीं भी कोई secondary iso tertiary neo ऐसे groups दे देते तो आपको अगर knowledge होगी then only you can draw the structures otherwise तो structures भी wrong बनाओगे तो tertiary group अगर बनाना है आपने तो 3-degree carbon बनाओगे उसके साथ direct functional group होना चाहिए And what will be the IUPAC name? Again, we will give numbering 1, 2, 3. आप ये straight वाले को भी कर सकते हो, but एक ही तरफ chain लेके जाओगे 1, 2, 3 और 1, 2, 3. Anyway, it can be done both ways. It is same. So 2-bromo-2-methyl-propane. 2-bromo-2-methyl Propane. This is the IUPAC name for this compound. Now I am tearing it for the sake of the students. Common name of this compound CH3 CH2 thrice CH2 Cl when and pentyl chloride methyl groups are present in this manner ki aapko center mein kahin par bhi matlab terminal position pe nahi center mein kisi group ke sath thrice ya twice likha hua that means they are present in straight chain to isko agar aap open karoge straight nahi aayega Name will be normal pentyl chloride. Normal pentyl chloride. Otherwise, 5-carbon के लिए amyl term भी use होती है, but amyl आपको generally like given नहीं होगी. अगर structures में भी होगा तो it is normally normal pentyl chloride. And IUPAC name is 1-fluoropentane. This one CH3 thrice
CCH2Cl. Who can tell its common name? First of all, you need to draw the structure properly. Here I am drawing it. CH3 triacetal. तो जिस कार्बन के साथ है दो आपको इस तरह से ड्रॉ कर. दिस विल बी CH3 ट्राइस अटैच विद दिस कार्बन एटम CH2 एंड CH. सो हु कैन टेल द कॉमन नेम ऑफ दिस ग्रुप. नियो पेंटाइल क्लोराइड. यस वेरी गुड. नियो आपने तब यूज करना है जब फंक्शनल ग्रुप के साथ जो कार्बन है वो 1 डिग्री होना चाहिए, बट उसके नेक्स्ट में आपको बाकी जो ग्रुप मिलेगा वो नियो मिलेगा, मतलब नेक्स्ट कार्बन 3 डिग्री होगा. ठीक है, तो दिस एंटायर आपने अगर याद हो आपको इवन 10th क्लास में भी आपने जो स्ट्रक्चर्स किए थे आइसोमर्स ऑफ पेंटेन, तो दिस इज नोन एज नियो पेंटेन. ओके, अब अगर सपोज इसके साथ एक फंक्शनल ग्रुप आ गया तो आपको नियो पेंटाइल क्लोराइड कर देना है, बिकॉज दिस अनदर एंटायर ग्रुप इज नियो पेंटेन. तो कॉमन नेम इज नियो पेंटाइल क्लोराइड. एंड आयोपेक नेम हु कैन टेल? समवन एल्स विल टेल नाउ. खुशी, निशांत, लोकेश, आदित्य को छोड़ के कोई और बच्चा बताएगा अभी? इफ quite simple to try IUPAC name. Branch hydrocarbons आपने 11th में कर लिए हैं. हरिया हम 1-chloro-2,2-dimethyl propane. Yes, very good. 1, 2, 3. This is the chain. और इसके second group पे 2-methyl group है, तो they are considered as substituent. And this is chloro. Chloro or methyl में alphabetically chlorine पहले आएगा, तो name will be 1-chloro-2,2-dimethyl propane. Clear? So this is how halogens when they are attached to a straight chain or branch chain. तो commonly जितने भी possible मैंने आपको बता दिए. इसी में अगर टर्शियरी पेंटाइल ग्रुप होगा तो बेटा उसका भी एक बार देख लो, टर्शियरी ब्यूटाइल की तरह ही होगा, बट उसमें एक कार्बन एक्स्ट्रा है, तो दैट कैन बी ड्रॉन लाइक दिस CH3CHCC. दिस काइंड ऑफ ग्रुप विल बी देयर. ये हो गया टर्शियरी ग्रुप आपका, और ये पेंटाइल है 5 कार्बन वाला, तो दिस विल बी टर्शियरी पेंटाइल ग्रुप. जो अभी पहले हमने डिस्कस किया था वो नियो ग्रुप है, बिकॉज इसमें जो हेलोजन है वो डायरेक्टली 3 डिग्री कार्बन पे अटैच है. ऑलवेज रिमेम्बर फर्स्ट काउंट द टोटल नंबर ऑफ कार्बन प्रेजेंट इन द चेन, वेदर इट इज अ ब्रांच और स्ट्रेट. उसके बाद देखो कि किस कार्बन के साथ फंक्शनल ग्रुप अटैच है. इफ द कार्बन इज 1 डिग्री उसके बाद ब्रांचिंग स्टार्ट हुई है तो आइसो या नियो हो सकता है ग्रुप. आपको आइसो तब यूज करना है जब सिंगल ब्रांच है, and if there are 2 branches then you have to use neo. Okay, agar same hi carbon pe 2 branches hai. And if this kind of halogen is attached with a 2 degree carbon then it will be a secondary group, chahe wo jitne carbon accordingly you can give name. And if it is directly attached to a 3 degree carbon then tertiary group will be there. So tertiary secondary tab use karni hai terms. If the carbon to which the functional group is directly attached with is 2 degree or 3 degree, clear? Otherwise, iso or neo. ये कुछ general से branched hydrocarbons अगर functional group के साथ attached है तो common system में इतना ही आपको करने की ज़रूरत है, इससे और ज़्यादा beyond जाने की ज़रूरत नहीं है, because these kind of names can be given to draw structure. एक substituent किसी भी तरह का वो लगा देते हैं, tertiary butyl लगाना या secondary butyl लगाना, तो उसमें जनरली फिर बच्चे गड़बड़ करते हैं. तो आपको जब भी सेकेंडरी लिखा हुआ है आपने फंक्शनल ग्रुप 2 डिग्री कार्बन पे अटैच करना. इफ टर्शियरी लिखा है देन यू नीड टू अटैच द फंक्शनल ग्रुप एट 3 डिग्री कार्बन. क्लियर?
नेक्स्ट अभी थोड़ा सा अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के लिए लिखते हैं CH2 डबल बॉन्ड CH2Cl commonly known as vinyl chloride, polyvinyl chloride, PVC polymer जो है वो इसी monomer unit से बना है. Common name is vinyl chloride. ये vinylic position मैंने आपको बताई भी थी. अगर double bond पे directly कोई भी functional group लगा है तो this position is known as vinylic. और ये simplest vinylic halide जो है this is known as commonly known as vinyl chloride. IUPAC name is chloro, one chloroethane भी कर सकते हो, otherwise simply chloroethane is also correct. One chloroethane. अभी बाकियों में इतनी problem नहीं, आपको बस chain में numbering करनी होगी. और एक चीज याद रखो, if the chain is suppose you have both kind of you can say things like unsaturation and functional group. So functional group abhi hum halogen ki baat kar rahe hain which are not at all a principal functional group. So inko preference nahi deni, numbering pe preference aapne double bond ko deni hai. So suppose if we start numbering, pehle aap dono taraf se check karoge jidhar se double bond ko agar lowest preference mil rahi hai location ke liye, then you need to select that. अदरवाइज अगर दोनों इस डायरेक्शन से डबल बॉन्ड सेम पोजीशन पे आता है तब फिर आप देखोगे कि किस साइड से हेलोजन पहले आ रहा है. ठीक है, हेलोजन या एक सम अदर सब्स्टिट्यूट इज देयर इफ वी नंबर फ्रॉम दिस साइड. कैन एनीवन टेल व्हिच टाइप ऑफ नंबरिंग विल बी सिलेक्टेड हियर, व्हिच डायरेक्शन विल बी सिलेक्टेड फॉर नंबरिंग हियर इफ वी नंबर फ्रॉम दिस डायरेक्शन 1 2 3 4. तो यहाँ से डबल बॉन्ड सेकंड पे आता है एंड क्लोरीन कम्स एट फोर्थ पोजीशन. बट इफ वी नंबर फ्रॉम दिस डायरेक्शन 1 2 3 4 तो डबल बॉन्ड को तो सेम ही पोजीशन मिल रही है दोनों में. तो अगर दोनों तरफ से सेम पोजीशन है डबल बॉन्ड की, देन यू नीड टू कंसीडर कि जहां से आपको सब्स्टिट्यूएंट या हेलोजन लोअर नंबर पे मिल रहे हैं. तो वेयर एट दिस फ्रॉम दिस साइड क्लोरीन कम्स एट लास्ट बट फ्रॉम दिस साइड क्लोरीन कम्स एट फर्स्ट. तो अगर डबल बॉन्ड को किसी भी तरफ से सेम नंबर मिल रहा है देन यू विल सी फॉर द पोजीशन ऑफ हेलोजन ग्रुप. तो हियर द नेम विल बी 1-chloro-butene. ठीक है, बट सपोज इफ द कंपाउंड इज लाइक दिस देन व्हाट विल बी द नेम. Four chloro but one. Yes, but one. Because now we'll not give preference to chlorine. हमें पहले preference double bond को देनी है. और हमारा double bond अगर हम इस तरफ से numbering करते हैं तो it will come at third position. तो आप multiple bond को functional group के comparatively preference नहीं देते हो अगर functional group principal है, जैसे OH है या फिर COH है, अदर superior groups आते हैं. But if some substituent, because halogens, nitro, ether, ये group substituents count होते हैं. Substituents के preference में हमने multiple bonds को preference देनी है पहले. We'll give numbering from their side. So it will be 4-chloro-butene भी कर सकते हो और simply you can write butene. Now suppose if we have more than one type of halogen atom. सिंपल having more than one type of halogens. Just I will not write the names, just only discussing. Common name is कहते हैं ethylene dichloride, but IUPAC name में आपको इथेन नेम देना है. इसको टू कार्बन चेन है
एंड दोनों की पोजीशन वन एंड टू, ठीक है, तो नेम विल बी वन कॉमा टू डाइक्लोरोइथेन. Yes, what will be the name of this compound? Commonly it is known as methylene dichloride. Are you pick name? 1.1 dichloride. No need to give number because ek hi carbon hai. So dichloromethane. नंबरिंग की जरूरत तब आती है अगर एक से ज्यादा कार्बन होते हैं और आप जैसे इसी में है, अगर सपोज ये कंपाउंड हम इस तरह से बनाते हैं CH Cl Cl, और यहाँ पे आपके पास सिर्फ CH3 है, then it will be 1.1 dichloroethane, ठीक है, but here only one carbon atom is there, no need to give number, it is dichloroethane, and this compound with can anyone tell what is the common name, a popular name of this compound? Chloroform. It is chloroform, and it is like you can say unconscious ho jata person agar isko inhale kar de, and this chloroform is IUPAC name is trichloromethane. And last one is carbon tetrachloride, commonly known as, and otherwise the name is tetrachloromethane. तो ये कुछ एक से ज्यादा हैलोजन एटम्स के लिए आप पॉली हैलोजन कंपाउंड्स या पॉली हेलो एल्केन्स यू कैन से दैट जनरल नेम, बट अभी हमने डिस्कस किया जिसमें सेम ही टाइप के हैलोजन्स हैं, इफ हैलोजन्स आर डिफरेंट देन हाउ टू नंबर. Now suppose this compound is there and you need to give numbering. तो आपके पास इधर दोनों डायरेक्शन से क्लोरीन पहले आ रहा है, बट अदरवाइज आपने क्लोरीन ब्रोमीन जो भी हेलोजन ग्रुप्स है या साथ में कोई एल्काइल ग्रुप भी अटैच्ड है, ऑलवेज यू नीड टू नंबर अल्फाबेटिकली, इनके नेम्स के अल्फाबेट्स के हिसाब से आपने नंबरिंग देनी है. ब्रोमीन को हम प्रेफरेंस देते हैं, then preference will be given to chlorine. Then fluorine and then iodine. ये alphabetical order है इनका, तो उसी order में इनको preference जाएगी अगर same position पे आते हैं दोनों sides, ठीक है, otherwise कहीं से भी जो पहले आ रहा है वो first rule तो वही है. Suppose अभी यहाँ ये chlorine नहीं है तो आपको bromine और chlorine ये दो attached है यहाँ पे, then इस तरफ से chlorine first पे आ रहा है, bromine fourth पे, ठीक है, but अगर हम यहाँ से numbering करते हैं तो chlorine 5 पे और ये 2 पे, बट आपने इस कंडीशन में जब ब्रोमीन सेकंड पे आ रहा है तब इसको पहले प्रेफरेंस नहीं देनी, देन यू विल गिव प्रेफरेंस टू क्लोरीन फर्स्ट. दिस जस्ट डायरेक्शन से जो ग्रुप आपको पहले मिलता है, कंडीशन ये तब अप्लाई होती है अल्फाबेटिकली वाली जब कहीं से दोनों डायरेक्शन से सेम पोजीशन पे सब्स्टिट्यूएंट्स अटैच्ड, ठीक है. अभी इस कंपाउंड में आपको ये दो ग्रुप जो है वो इस तरफ से पहले नंबर मिल जाएगा, तो यू कैन राइट नंबरिंग 3, 4, 5. And the compound will be named as 2-bromo-1,5-dichloropentane. Okay. So if suppose some other functional group is there. Who can tell name? IUPAC name bata do, iski common name ki zarurat nahi hai. IUPAC name of this compound. You think about 5-bromopentane-2-O. Numbering will be 5-bromopentane-2-O. 5-bromo-pentane-2-O because functional group जो superior है alcohol आ गया यहाँ पे,
and bromine is now secondary functional group. Obviously, पहले से ही मतलब substituent ही है, तो इसके लिए prefix और इसका suffix है. Suppose you have this compound. या के एनसीईआरटी बुक में एग्जांपल है, इट इज रिटन इन दिस वे, CCl3 ट्राइज, मतलब मिथाइल ग्रुप के सारे हाइड्रोजन को क्लोरीन से रिप्लेस कर दिया और इस कार्बन के साथ एक और क्लोरीन है. तो अगर इसके हम स्ट्रक्चर ड्रॉ करें तो इन दिस काइंड ऑफ स्ट्रक्चर कैन बी ड्रॉन. थिंक अबाउट द नेम ऑफ दैट. Yes, students. Have you solved this example? Can anyone tell? फर्स्ट ऑफ ऑल अगेन बेटा यहाँ पे भी चेन एक सेलेक्ट कर लो. अब इसको हाइड्रोजन कंसीडर करके अगर करते हो तो दिस चेन कैन बी सेलेक्टेड या स्ट्रेट वाले सेलेक्ट कर लो. एक की बात, अब उसके बाद उसको नंबरिंग आप किसी भी तरफ से दे दो जहां से आपको लाइक अभी यहाँ पर सिमेट्रिकल है कंपाउंड, देन नो नीड टू बॉदर, यू कैन नंबर फ्रॉम एनी साइड. एंड देन उसके बाद आपको पहले देखना है कि ये कौन सी पोजिशन पे क्लोरो आया है और इधर से ये ग्रुप जो है दिस इज नेम्ड एज ट्राइक्लोरोमिथाइल. ठीक है, ट्राइक्लोरोमिथाइल टी से स्टार्ट हो रहा है एंड दिस इज स्टार्टिंग विद सीएल. तो इसको हम पहले नेम करेंगे और ये सॉरी क्लोरो जो है हमारे पास थ्री यहाँ पे है, थ्री यहाँ पे इनकी पोजिशन इसकी 1 1 1 2 3 3 3. इतने सारे क्लोरीन एटम्स आपको एक साथ इस चेन में, इस कार्बन पे 3 है, इस कार्बन पे 1 है, इस कार्बन पे अगेन 3. तो 1 1 1 फर्स्ट पे 3 क्लोरो, सेकंड पे 8 क्लोरो, 3 3 3 अगेन, थर्ड पे 3 क्लोरो. तो इतने सारे ये कितने हो गए, 3 3 6 and 1 7. तो दिस विल बी हेप्टा क्लोरो और साथ में आपके एक ग्रुप ये भी लगा हुआ है ट्राइक्लोरोमिथाइल व्हिच इज प्रेजेंट एट 2 पोजीशन. Three carbon propane. So this is the name of this compound. दिखने में सिंपल सा लग रहा है कि बस हाइड्रोजन को हमने रिप्लेस किया है क्लोरीन से. अदरवाइज अगर सिंपली अल्काइल ग्रुप से होते सारे हाइड्रोजन होते तब तो बहुत सिंपल था नेम, इट विल बी 2 क्लोरो 2 मिथाइल प्रोपेन. बट अब हमारे पास जो है इतने सारे
क्लोरीन ग्रुप्स हैं, तो ये सारे क्लोरीन ग्रुप्स को एक साथ नंबर कर दो और जितने हैं टोटल हेप्टाक्लोरो, अगर ये ग्रुप नहीं होता तो दिस विल बी टू, सिर्फ इतना ही होता नहीं, हेप्टाक्लोरो प्रोपेन, बट हियर द CCl3 इज आल्सो देयर, उसको हमने एक अलग सब्स्टिट्यूएंट अटैच नंबरिंग 2 के साथ नेम विल बी गिवन एज ट्राइक्लोरोमिथाइल, बिकॉज एल्काइल ग्रुप की फॉर्म में हमने एक सब्स्टिट्यूएंट को नंबर देना होता, बट बहुत ज्यादा इतने टिपिकल नहीं आएंगे आपको एग्जाम में, एक एग्जाम्पल एनसीईआरटी में था, तो आई हैव डिस्कस्ड दैट. नाउ दिस वन, आपको अनसैचुरेटेड जो कंपाउंड्स हैं उसके साथ हैलोजन्स हैं, बट बुक में स्ट्रक्चर्स इस तरह से बॉन्ड लाइन फॉर्म में दी हुई है, तो समटाइम्स इट विल, दीस काइंड ऑफ स्ट्रक्चर्स आर डिफिकल्ट फॉर यू पीपल. तो ये 5-6 एग्जाम्पल्स हैं उस क्वेश्चन में, एनसीईआरटी आई थिंक सॉल्व एग्जाम्पल्स में ही है. You can practice all by the time. Think for these names. Practice it in your notebook. I will ask the name till that my aromatic structures draw for you. Yes. Can anyone tell the name of first one? Structure square. ये double bond है यहाँ पे. ये CH3 group है. And this is one more group. और इस carbon के साथ एक hydrogen है, एक CH3 है, एक bromine है. तो सबसे पहले आपको इसको अगर draw करना चाहते हो, otherwise तो यहाँ पर carbon आएगा, एक carbon यहाँ आएगा और एक यहाँ. बाकी तो सारे atoms visible है. ठीक है, तो अभी मैं यहीं पे इसको कर देती हूं चेंज, अदरवाइज आप सिंपली ऐसे भी नंबरिंग कर सकते हो, नो नीड टू ड्रॉ इट स्ट्रक्चर. अब इसके बाद आपको सबसे पहले डबल बॉन्ड देखना है किस डायरेक्शन से पहले आए, दोनों डायरेक्शन से नंबरिंग करके देखें, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ, अगर मैक्सिमम जितने कार्बन आप एक स्ट्रेट चेन में ला सकते हो उतने इसको नंबर कर देंगे. आपने इस एटम को नहीं देखना, ये चेन में नहीं, मतलब ऑब्वियसली इस कार्बन पे अटैच्ड है, तो इसकी तरफ चेन लाने की जरूरत नहीं है. यू विल इंक्लूड दिस कार्बन एटम इन चेन, तो दिस इज अ चेन ऑफ 5 कार्बन एटम. नाउ इफ वी नंबर फ्रॉम दिस, यहां से डबल बॉन्ड आपको सेकंड पोजीशन पे मिल रहा है, इफ वी नंबर फ्रॉम दिस साइड 1, 2, 3 पे आ, तो विल नॉट गो फ्रॉम दिस डायरेक्शन, जहां से डबल बॉन्ड को प्रेफरेंस पहले मिल गई है गो फॉर दैट डायरेक्शन, 1, 2, 3, 4, 5. Now it's very easy to number. Name. अब बता दो name क्या है? I have given numbers now. It is very easy. Four bromo but 2E. Four bromo. Again. 10 to 2E. Four bromo pent with a 5 carbon, obviously it will be pent 2E. Okay. Now next one. Next one में आपको देखो ये एक carbon है first. Second आ गया ये double bond. Third ये fourth और इधर भी है. अब इन दोनों तरफ तो आप chain को नहीं ले जाओगे, बट आपने इस तरफ ले आनी जिसके साथ हेलोजन अटैच्ड हो. ठीक है, अगर उस तरफ से चेन लॉन्गेस्ट होती एक और कार्बन होता तब हम उधर लेकर जा सकते थे, बट अभी हमने यहाँ पर 1, 2, 3, 4 या 1, 2, 3, 4 दो ऑप्शन है, दोनों साइड से चेन लेंथ सेम है, गो फॉर दिस, इसको मिथाइल ग्रुप कंसिडर कर लो. तो नंबरिंग 1, 2, यहाँ से भी 1, 2. ठीक है, इधर से देखो 2 पे आ रहा है डबल बॉन्ड एंड फ्रॉम देयर ऑल्सो इट कम्स एट 2. तब आपने क्या देखना है,
सेकंड प्रेफरेंस मतलब देख लो कि ब्रोमिंग कहां से पहले है, तो ब्रोमिंग यहां पे आ रहा है तो बी मिलती वन ब्रोमो, टू पे मिथाइल, ब्यूट टू ई। बस ये स्ट्रक्चर्स देखने में थोड़ी सी डिफिकल्ट हो जाती है बॉन्ड लाइन, बट दी 5-6 एग्जांपल्स ऑफ सच टाइप्स आर गिवन इन योर बुक एज आई थिंक सॉल्व्ड एक्सरसाइजेस में है, तो यू कैन प्रैक्टिस देम। और इनमें से एक दो जो स्ट्रक्चर्स है एज इट इज सीबीएसई बोर्ड एग्जाम में काफी बार आ चुकी है रिपीट में, मतलब 5 में से कोई भी स्ट्रक्चर। और सॉरी, सो आई हैव ड्रॉन हियर फ्यू एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स। हाँ जी, नेम बता दीजिए बेटा, तो बहुत कॉमन से आपने पढ़े हुए हैं। दिस इज नेम्ड एज, अब ये हेलो एरीन्स है, एरीन्स का मतलब बेंजीन या उसका कोई डेरिवेटिव होगा, हेलो आपने प्रीफिक्स लगाना तो दिस विल बी क्लोरोबेंजीन, नेम इज क्लोरोबेंजीन। अगर देखो रिंग के साथ हेलोजन अटैच्ड है तो बेंजीन को पेरेंट नेम देना है, बट अगर साइड चेन में क्लोरीन अटैच्ड है देन यू नीड टू गिव नंबरिंग और नेम अकॉर्डिंग टू द साइड चेन। फॉर एग्जांपल ये सेकंड में देखो बेंजीन रिंग के साथ एक कार्बन है एंड देन क्लोरीन इज अटैच्ड, तो ये ग्रुप जो है हमारा जिसमें बेंजीन के साथ एक कार्बन होता है उसके साथ फंक्शनल ग्रुप अटैच होता है, दिस type of group is commonly known as benzyl group. तो जो benzylic position मैंने कल discuss भी की थी, if you remember, तो this is a benzylic position. Common system में इसका तो name जाएगा that is benzyl chloride. और एक ये बहुत important चीज है कि ये ना को questions में कई बार reactions जब पूछते हैं तो वो benzyl chloride के साथ reaction पूछते हैं, what students do? They write the structure of this compound. This is not at all benzyl chloride. ये phenyl group है. Phenyl chloride इसको फिर भी कह सकते हो, but benzyl group ये नहीं होता. Benzyl group is this. तो जब भी कभी किसी compound को common name में लिखा हुआ है, reactions लिखने को बोला गया आपको, चाहे benzyl alcohol है, benzyl amine है, benzyl group का मतलब है functional group is attached to the chain, not to the direct ring. Ring के साथ एक carbon होगा, उसी पे फंक्शनल ग्रुप अटैच्ड होगा, दैट नेम कॉमनली गिवन टू द दैट कॉमन नेम फॉर दिस काइंड ऑफ स्ट्रक्चर इज गिवन एज बेंजाइल। अब उसके साथ जो भी लगा, बेंजाइल अल्कोहल, बेंजाइल क्लोराइड, बेंजाइल अमाइन, बेंजाइल अमाइड, व्हाटएवर इट मे बी, आपको बेंजाइल का मतलब है एक कार्बन रिंग के साथ बनाना है।